पूरे 2 दिन के बाद पानी जो है पूरा बढ़ चुका है और मैं आपको दिखाता हूँ कि अब पानी जो है यहाँ पर घुटने के पास में आ चुका है। बहुत ही ज़्यादा हालत ख़राब हो गया है। और जो पीछे वाला जो बांध था वो भी तोड़ दिया गया, हटा दिया गया है वापस से, क्योंकि पानी यहाँ पे बहुत ज़्यादा जमा हो रहा था। और अभी हम लोग चल रहे हैं सड़क पे और रोड पर आकर के मैं दिखाता हूँ, जाम बहुत ज़्यादा लगा हुआ है भाई। लोगों को यहाँ पर आने जाने के लिए पूरा यहाँ से रोक दिया गया है, क्योंकि इधर जो है चारों तरफ जाम ही जाम है। यहाँ पे बांसों से रोक दिया गया है सड़क को। गाइस अभी हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ के देख रहे हैं कि आगे में भी बहुत सारा पानी टूटा हुआ है और पीछे जो जाम लगा हुआ था वहाँ पे रोड पूरा जाम किया हुआ था, तो उससे अभी हम लोग आगे आ चुके हैं। ठीक है गाइस, तो अभी आगे का आप नज़ारा देखो। बहुत ज़्यादा मुश्किल में ये दुकान खोल रखे हैं। देखिए गुमटी डूबा हुआ है और उनका घर भी डूब चुका है। आप देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा वो लोग मुसीबत में है। गाइस पूरे 2 दिन के बाद जो है हमारा गांव का पूरा हालत ख़राब हो चुका है। मैं आपको दिखाता हूँ, मेरे पीछे में देख लो गाइस, जब पूरा पानी जो है बह जा रहा है इधर से, और पीछे का सीन आप पूरा देख लो यार। गाइस ये रास्ता मेरे घर के तरफ जा रहा है और जितना भी पानी इधर से निकल रहा है गाइस रोड के उस तरफ से, सारे के सारे पानी रोड के इस साइड से सीधा जा रहा है। और यहाँ से लगभग करीब में 1 कोस दूर ऑलरेडी जा चुका है। और मैं ये बताना चाहता हूँ कि ये गली गली में पानी जा चुका है। पानी का बहाव बहुत तेज है। आज के वीडियो में बस इतना ही। मुझे लग रहा है कि आप लोगों को मेरा ब्लॉग अच्छा लग रहा होगा, तो गाइस सब्सक्राइब कर देना, शेयर कर देना, ठीक है। और अपने फ्रेंड्स में ज़रूर से ज़रूर शेयर कर देना, ठीक है गाइस।